अब हम लोग बनाएंगे इनोस अरोमा में ब्रेड पिज़्ज़ा। ब्रेड पिज़्ज़ा के लिए हमने लिया है टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज और स्वीट कॉर्न। मसाले में हमने लिया है चाट मसाला, ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर और काला नमक, मोज़रेला चीज़, अमूल बटर, चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो। अब हम लोग अपने मिक्सचर को तैयार करेंगे। टमाटर, शिमला, इसमें हम लोग मिक्स करेंगे काला नमक, हल्की सी काली मिर्च, चाट मसाला, फिर इस मिक्सचर को मिक्स करेंगे। ओके, हमने ली एक जंबो ब्रेड और ब्रेड को हमने हल्का सा गैस तंदूर में थोड़ा सा बेक किया है एक साइड को। अब हम एक ब्रेड की एक साइड पर बटर लगाएंगे। प्रॉपर्ली पूरे ब्रेड पर सजाएंगे। ब्रेड को पूरा कवर किया है हमने चीज़ से। उसके ऊपर हम लगाएंगे चिली फ्लेक्स, जो मार्केट में आपको स्टोर में इजीली मिल जाएंगे, कोई भी सुपर मार्केट में। थोड़ा सा ऑरिगेनो, और तब तक हमने अपने गैस तंदूर को थोड़ा सा धीमी आंच पे गर्म किया है। बड़े ही आराम से प्यार से इसको उठा के गैस तंदूर में रखना है। इसको बहुत ही धीमी आंच पे रखना है। अगर आप थोड़ी सी भी आंच को तेज करेंगे तो आपकी ब्रेड जल जाएगी बिना कुछ सीखे। और 10 मिनट तक वेट करना है कम से कम। ढक्कन लगा के पैक करिए। पिज़्ज़ा की चीज़ पूरी मेल्ट हो गई, इसका मतलब है हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। तो बड़े ही प्यार से आपकी पिज़्ज़ा को बाहर निकालेंगे। थैंक यू मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए, और आप अधिक जानकारी के लिए मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं। मेरे पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। इट्स वेरी हार्ड टू प्रिपेयर ब्रेड पिज़्ज़ा प्रिपरेशन। एक वीडियो बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ता है यार। लोगों को अच्छा दिखाओ, फिर फॉलोअर्स बढ़ेंगे आपके, फिर लाइक्स आएंगे आपके। ओह माय गॉड।